दिन एक डायन एक जादुई बाइक बनाती है और फिर वो वहाँ से भाग जाती है और उस शैतानी बाइक के सामने से जो जो भी जानवर पशु पक्षी जाते थे तो वो बाइक उसे खींच लेता था अपने अंदर। फिर एक दिन टिंकू और पिंकू गुजर रहे होते हैं उसी रास्ते से तो वो बाइक टिंकू को खींच लेती है अपने अंदर। फिर यह सब देख कर समर रोने लगता है, अरे मैं कैसे बचाऊंगा अपने भाई को। फिर वहाँ पर से एक सरकटा राक्षस गुजर रहा होता है, अरे समर तू मुझे सब कुछ बता दे, उसके बाद मैं तेरी बहन को बचा लूंगा। अरे राक्षस मेरी बहन को बचा लो इस जादुई बाइक से। अरे टिंकू ठीक है मैं तेरी बहन को बचा लूंगा, लेकिन एक शर्त पर, यदि जो कोई भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तभी।